ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। तो स्वस्थ रहिए, स्वस्थ रखिए, अपने चारों ओर खुशियाँ फैलाए रखिए। तो चलिए आज हम करेंगे आड़ी मण और ऊर्मी मण। तो ये हम कर सकते हैं अपने दोनों हाथों से। तो आड़ी और ऊर्मी मण हमारे हाथों में होती है, आपके दोनों हाथों में होती है। आप जो भी करते हैं, ये जो पॉइंट होते हैं इनको आप प्रेस करते हैं। तो ये पॉइंट प्रेस करने के कारण हमारे जो टीबी की प्रॉब्लम है, जिन लोगों को चुभन होती है, जिन लोगों को खांसी से संबंधित परेशानी है, जिन लोगों को फेफड़ों से संबंधित परेशानी है, छोटी आंत और बड़ी आंत से संबंधित परेशानी है, उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा उत्तम आसन है। और आपको ध्यान देना है जब आप ये करते हैं तो आपको उसको खाली पेट करना है। ऐसा नहीं है कि आप खाना खाने में कभी करें। हाँ, ये चीज़ ये ज़रूर है कि आप इसको कभी भी कर सकते हैं, लेकिन हम इसको खाली पेट करें। आप खाना खाने के 2-3 घंटे बाद इसको आराम से कर सकते हैं। और आप इसको कहीं पर भी बैठ के कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप मैट पर बैठ के करें या कहीं आप माथे मार के बैठ के करें। आपको जहाँ आपको सहूलियत हो, अगर आप बिस्तर पर भी बैठे हैं तो आप उस पर बैठ के भी आराम से कर सकते हैं। चेयर पर बैठ के कर सकते हैं, ज़मीन पर बैठ के कर सकते हैं। अगर आप बिस्तर पर आप लेटे लेटे भी कर सकते हैं आराम से। लेकिन आपको ध्यान देना है कि पॉइंट कहाँ पर है और कहाँ पर आप इसको प्रेस कर सकते हो। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो हमारा जो हाथ है, दोनों हाथ में कर सकते हैं हम। तो हमारे जो हाथ है उसकी हाथ की जो बड़ी उंगली है, देखिए ये बड़ी उंगली से लेके आपको ध्यान देना है, ये अपनी चारों उंगलियां, बड़ी उंगली से ध्यान देना है, ये आप चारों उंगली से सीधे आपके ये जो हाथ का जॉइंट होता है, जॉइंट के ठीक ऊपर अपन को ये चारों उंगली को रखना है, लेकिन बड़ी उंगली से एकदम सीध में। ये देखिए, ये आप निशान मतलब आप पॉइंट कर सकते हैं या तो आप निशान लगा सकते हैं। अगर आपको दिक्कत हो रही है डाइट इस तरीके से करने में, तो पॉइंट लगा कर भी आराम से कर सकते हैं। हम बड़ी उंगली से एकदम ठीक आपके जॉइंट के ठीक ऊपर रखेंगे इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद आपका हाथ एकदम स्ट्रेट रहेगा, एकदम झुका हुआ या ढीला नहीं, हाथ को स्ट्रेट रखना है। और आप चारों उंगलियों को हटाने के बाद आपके अंगूठे का इस्तेमाल करेंगे। अंगूठे को इस तरीके से रखेंगे, ठीक ये जो सबसे 4 उंगली है उसके टॉप वाली उंगली के ऊपर आप अपना अंगूठा रखेंगे इस तरीके से। उसके बाद इसको एकदम प्रेस करना है, ज़्यादा जोर से नहीं कि आपको ही दर्द हो जाए। एकदम आराम आराम से सॉफ्ट प्यार से एकदम धीरे धीरे इसको पुश करना है बस। आप इसको कम से कम 10 से 15 बार आराम से करें। इस तरीके से आप इसको प्रेस कर देते हैं। जब आप इसको करते हैं तो आपको ध्यान देना है कि कहीं आप ऐसे कर रहे हैं 15 बार या 10 बार भी, तो आप ऐसे करते करते ऐसे नहीं कहीं नीचे पहुंच गए, नहीं। जो आपका पॉइंट है, जो आपने डिसाइड किया है कि यहाँ बड़ी उंगली से लेके जॉइंट के ठीक ऊपर 4 उंगली की सिर्फ टॉप की उंगली में आपको पुश करना है, तो आप वहीं कीजिए, इधर उधर बिल्कुल भी ना करें। एकदम ध्यान दें, क्योंकि ये पॉइंट होते हैं, ये आपकी बॉडी में होते हैं, आपको इसको ध्यानपूर्वक करना होता है। इसलिए हम इसको पुश करेंगे और आपको फिर इसके ऊपर जहाँ से हम पुश कर रहे थे इसके ऊपर आराम से टिप कर रहे थे, इसके ठीक ऊपर हम फिर से उंगली रखेंगे, 4 उंगली, और ठीक इसके 4 उंगली ऊपर टॉप की उंगली को फिर से अंगूठा रखेंगे और फिर से इसको टिप करेंगे इस तरीके से। ज़्यादा जोर से नहीं करना है, पहले भी मैंने आपको बताया, एकदम आराम से करना है इस तरीके से। तो आप इसको आराम से कर सकते हैं, दोनों हाथों में कर सकते हैं। ऊर्मी मण को आप दोनों हाथों में आराम से कीजिए, और ये करने से आपका बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। जब ऊर्मी मण आप करते हैं तो सबसे अच्छी बात यह है कि मैंने आपको पहले भी कुछ फ़ायदे बताए हैं और अब भी मैं कुछ फ़ायदे बता रही हूँ। इससे ये है कि आपको किसी भी प्रकार की परेशानी, जो भी डिप्रेशन में रहते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा आसन है। बच्चों के लिए भी बहुत ही अच्छा आसन है। बच्चों का दिमाग रहता है ना, कुछ आप पढ़ यहाँ पर रहे हो, दिमाग कहीं और है, तो उस चीज़ के लिए भी बहुत अच्छा आसन है। आप इसको करके देखिएगा और आपको आप ये ऊर्मी मण को जब आप जागरूक करते हैं, पॉइंट को प्रेस करते हैं, तो ध्यान
ध्यान देना है कि आपको ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना है, एकदम आराम से सिर्फ उसको टिप करना है, सिर्फ उसको इस तरीके से दबाना है जैसे हम किसी चीज़ को एकदम छूते हैं ना उस तरीके से, बस छूने की वजह आप उसको थोड़ा सा हल्का सा दबाएंगे, इस तरीके से करना है। आप ध्यान दें कि जो आपकी बड़ी उंगली के ठीक ऊपर, जॉइंट के ठीक ऊपर 4 उंगली की टॉप वाली उंगली को करना है। ऐसा नहीं है कि आप उसको प्रेस कर रहे हैं यहाँ और ध्यान का काउंट करते करते आप कहीं और चले गए, नहीं, आप काउंट भी कीजिए और आप उसको ध्यान में दें कि आपकी उंगली कहाँ पे रखी हुई है, किस तरीके से रखी हुई है, आप इसको किस तरीके से करना है। और किसी के सामने कीजिए, क्योंकि अगर आप भूल गए तो वो आपको बता सकता है। तो आप इस आर्मी मूवमेंट को आप करके देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मुझे लगता है कि शायद आपको वीडियो पसंद आया हो।